आज पहला पाठ है। पहले पाठ का नाम है वह चिड़िया जो। पाठ का नाम क्या है? वह चिड़िया जो। हाँ, पहला पाठ का नाम है वह चिड़िया जो। चिड़िया पे एक कविता लिखी हुई है। क्या लिखी हुई है? कविता। तो पहला पाठ हमारा कविता है। क्या है? कविता। पहला पाठ क्या है हमारा? कविता। वेरी गुड। अब ये जो कविता जिसने लिखी है, तो जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, तो मैं आपका गुरुजी हूँ, हिंदी का गुरुजी हूँ। ऐसी जिसने कविता लिखी है उसका नाम भी होगा। तो उनका नाम है केदारनाथ अग्रवाल। क्या नाम है उनका? केदारनाथ। हाँ, उनका नाम है केदारनाथ अग्रवाल। वेरी गुड। तो आज हम इनकी कविता पढ़ेंगे। छोटी सी एक कविता है वह चिड़िया जो। तो मेरे साथ पढ़ेंगे। एक बार मैं बोलूँगा, एक बार आप बोलेंगे, है ना? समझ में आ गया? हाँ, बोलो। वह चिड़िया जो चोंच मार कर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, कौन सी चिड़िया चोंच मार कर, कौन सी चिड़िया चोंच मार कर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, दूध भरे जुंडी के दाने, दूध भरे चुन्नी के दाने, किसके भरे और किसके दाने, किसके भरे और किसके दाने, दूध भरे जुंडी के दाने, दूध भरे चुन्नी के दाने, वह चिड़िया कैसे खा लेती है, वह चिड़िया कैसे खा लेती है, रुचि से रस से खा लेती है, रुचि से रस से खा लेती है, मुस्कुरा भी लेती है। मुस्कुरा भी लेती है, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, दूध भरे जुंडी के दाने, दूध भरे चुन्नी के दाने, रुचि से रस से खा लेती है। रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया, वह छोटी संतोषी चिड़िया, वह छोटी सी कैसी चिड़िया, वह छोटी सी कैसी चिड़िया, वह छोटी सी संतोषी चिड़िया, वह छोटी सी संतोषी चिड़िया, कैसे पंखों वाली है वह, कैसे पंखों वाली है वह, नीले पंखों वाली मैं हूँ। नीले पंखों वाली मैं हूँ, वह चिड़िया के पंख कैसे हैं, वह चिड़िया के पंख कैसे हैं, उस चिड़िया के नीले पंख हैं। उस चिड़िया के नीले पंख हैं। हाँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है, मुझे अन्न से बहुत प्यार है, चिड़िया को किससे प्यार है। चिड़िया को किससे प्यार है, चिड़िया बोली, चिड़िया बोली, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। मुझे अन्न से बहुत प्यार है, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, कैसे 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 कैसे, दूध भरे जुंडी के दाने, दूध भरे चुन्नी के दाने, कैसे करके खा लेती है। कैसे करके खा लेती है, अरे रुचि से रस से खा लेती है। रुचि से रस से खा लेती है, वह कैसी है चिड़िया है जो, वह कैसी चिड़िया है जो, वह छोटी संतोषी चिड़िया, वह छोटी संतोषी चिड़िया, कैसे पंखों वाली है वह, कैसे पंखों वाली है वह, नीले पंखों वाली मैं हूँ। नीले पंखों वाली मैं हूँ, उस चिड़िया को किससे प्यार है, उस चिड़िया को किससे प्यार है, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। मुझे अन्न से बहुत प्यार है, वह चिड़िया जो कंठ खोल कर, वह चिड़िया जो कंठ खोल कर, अरे वह चिड़िया क्या क्या खोल कर, वह चिड़िया क्या खोल कर, वह चिड़िया जो कंठ खोल कर, वह चिड़िया जो कंठ खोल कर, क्या क्या गा लेती है किसके खातिर। क्या गा लेती है किसके खातिर, हाँ, बूढ़े बन बाबा के खातिर, बूढ़े बाबा के खातिर, रस उड़ेल कर गा लेती है। रस उड़ेल कर गा लेती है, बूढ़े बन बाबा के खातिर, बूढ़े बाबा के खातिर, रस उड़ेल कर गा लेती है। रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुंह बोली चिड़िया, वह छोटी छोटी चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ। नीले पंखों वाली मैं हूँ, कैसे पंखों वाली है वह, कैसे पंखों वाली है वह, नीले पंखों वाली मैं हूँ। नीले पंखों वाली मैं हूँ, चिड़िया को किससे प्यार है, चिड़िया को किससे प्यार है, मुझे विजन से बहुत प्यार है। मुझे विजय से बहुत प्यार है, मुझे विजन से बहुत प्यार है। मुझे विजय से बहुत प्यार है, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, वह चिड़िया क्या क्या मार कर, वह चिड़िया क्या मार कर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर,
चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, चढ़ी नदी का दिल टटोलकर, किसका दिल टटोल कर, किसका दिल टटोलकर, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, चढ़ी नदी का दिल टटोलकर, किसका मोती ले जाती है। किसका मोती ले जाती है। अरे भैया, अरे भैया, जल का मोती ले जाती है, जल का मोती ले जाती है, जल का मोती ले जाती है। जल का मोती ले जाती है। वाह छोटी गर्बीली चिड़िया, वो छोटी गर्बीली चिड़िया, अरे वाह छोटी गर्बीली चिड़िया। वो छोटी गर्बीली चिड़िया, हाँ, हाँ, वाह छोटी गर्बीली चिड़िया, वो छोटी गर्बीली चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है, मुझे नदी से बहुत प्यार है, मुझे नदी से बहुत प्यार है। मुझे नदी से बहुत प्यार है, नदी से किसको प्यार है। नदी से किसको प्यार है। चिड़िया बोली, चिड़िया बोली, मुझे नदी से बहुत प्यार है। मुझे नदी से बहुत प्यार है। वाह छोटी गर्बीली चिड़िया, वो छोटी गर्बीली चिड़िया, कितनी बड़ी चिड़िया। कितनी बड़ी चिड़िया, हाँ छोटी सी चिड़िया, छोटी सी चिड़िया, नीले पंखों वाली चिड़िया, नीले पंखों वाली चिड़िया, जिसे अन्न से बहुत प्यार है, जिसे अन्न से बहुत प्यार है, जिसे विजन से बहुत प्यार है, जिसे जल से बहुत प्यार है, जिसे नदी से बहुत प्यार है। जिसे नदी से बहुत प्यार है। वाह छोटी चिड़िया, वो छोटी चिड़िया, चोंच मार कर चोंच मारकर दूध भरे, दूध भरे, जुंडी के दाने, भिंडी के दाने, गेहूं के दाने, गेहूं के दाने, चावल के दाने, चावल के दाने, कोदो झंगोरों के दाने, कोदो चने के दाने, चीणा और कौड़ी के दाने, जीरा और कवड़ी के दाने, रुचि से रस से खा लेती है। रुचि से रस खा लेती है। वाह छोटी वो छोटी कैसी चिड़िया, ऐसी चिड़िया, बोलो भैया बोलो भैया, कैसी चिड़िया। कैसी चिड़िया, संतोषी चिड़िया, संतोषी चिड़िया, हाँ वाह छोटी संतोषी चिड़िया। हाँ संतोषी चिड़िया, वाह कैसे पंखों वाली है। वो कैसे पंखों वाली है। तुम ही बताओ, उत्तर बताओ। नीले पंखों वाली है। उस चिड़िया को किससे प्यार है। चिड़िया को विजन से प्यार है। हाँ उस चिड़िया को अन्न से प्यार है, विजन से प्यार है और नदी से भी प्यार है। नदी से प्यार है। वह छोटी सी चिड़िया, वो छोटी सी चिड़िया, वह छोटी चिड़िया, वो छोटी चिड़िया, बड़ी चिड़िया है छोटी। छोटी पक्का। जी, हाँ वह छोटी चिड़िया वो छोटी चिड़िया, किसके दाने खा लेती है। किसके दाने खा लेती है। उत्तर बताओ भाई। चावल, हाँ चावल के और कविता में क्या लिखा है। कविता में तो कुछ और लिखा है। दूध भरे भिंडी के दाने। पक्का। जी, हाँ तो वह चिड़िया रुचि से रस से खा लेती है। वो चिड़िया दूध भरे खा लेती है। बड़े प्यार से किसके दाने खा लेती है। दूध भरे भिंडी के दाने। दूध भरे जुंडी के दाने। दूध भरे भिंडी के दाने। कैसे पंखों वाली है वहाँ। कैसे पंखों वाली है वो। उत्तर बताओ भाई। नीले पंखों वाली। पक्का। जी, हाँ वह चिड़िया बड़ी है छोटी है। पक्का। जी, हाँ आगे बोलो। वह चिड़िया क्या क्या खोल कर, वो चिड़िया वह चिड़िया क्या क्या खोल कर, कंठ खोल कर, कंठ मैंने गला खोल कर क्या कर लेती है। चू चू ची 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 गीत गा लेती है। वह छोटी चिड़िया कंठ खोल कर बूढ़े बन बाबा के खातिर। किसके खातिर। पक्का। हाँ रस उड़ेल कर गा लेती है। कैसे गा लेती है। पक्का। रस उड़ेल कर गा लेती है।
वाह छोटी मुंह बोली चिड़िया, वो छोटी मोटी चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ। नीले पंखों वाली मैं हूँ, अरे नीले पंखों वाली मैं हूँ। नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे विजन से बहुत प्यार है। मुझे विजन से बहुत प्यार है। विजन मने जंगल से। विजन मने जंगल से, हाँ, मुझे जंगल से बहुत प्यार है। मुझे जंगल से बहुत प्यार है। मुझे विजन से बहुत प्यार है। मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मार कर और चिड़िया जो चोंच मारकर, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर। चढ़ी नदी का दिल टटोलकर। हमारा भी दिल होता है ना, जी धड़कता है, जी धड़कता है ना। जी ऐसी नदी भी बहती है तो नदी भी धड़कती है, ऊपर नीचे उछाल आता है ना पानी का। तो वो चोंच मार कर और चिड़िया जो चोंच मारकर, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर। चढ़ी नदी का दिल टटोलकर, जल का मोती ले जाती है। जल का मोती ले जाती है। किसका मोती ले जाती है? जल का। वेरी गुड। जल का मोती ले जाती है। जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्वीली चिड़िया, वो छोटी गर्वीली चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ। नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे नदी से बहुत प्यार है। मुझे नदी से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मार कर वो चिड़िया जो चोंच मारकर, दूध भरे झुंडी के दाने दूध भरे झुंडी के दाने, रुचि से रस से गा लेती है। रुचि से रस से गा लेती है। कैसे गा लेती है? रुचि से, और रस से। रस से, पक्का? जी। हाँ, बहुत अच्छा।